कवि सम्मेलन के लिए तैयार हो रही है, कुछ हो चुकी है, कुछ और हो जाएगी। जी बिल्कुल। मैं बहुत इंडिया से आए हैं, काफ़ी दूर से आए हैं, काफ़ी तकलीफें भी हुई होंगी यहाँ पर निश्चित रूप से, लेकिन आप जैसे लोगों के बीच, अपनों के बीच आकर सारी तकलीफें दूर हो गई और कैसा लगा 4 पंक्तियों में बयान करती हूँ। कांटों पे चल के आज तेरा प्यार पा लिया, कांटों पे चल के आज तेरा प्यार पा लिया, हर बूंद को लहू की सितारा बना लिया, पतझड़ दिए थे इसने सौगात में मगर, पतझड़ दिए थे इसने सौगात में मगर, मैंने समय की जेब से मौसम चुरा लिया, मौसम चुरा लिया। और आप इतने तरीके से सुन रहे हैं तो 4 पंक्तियों के हकदार हो गए हैं। आपके लिए है, समर्पित करती हूँ 4 पंक्तियाँ। मोती को आसमान का तू बना दिया, मोती को आसमान का तू बना दिया, तारीफ करके हुस्न को जादू बना दिया, हर झूठ अच्छा लगता है उसकी ज़बान से, हर झूठ अच्छा लगता है उसकी ज़बान से, खुद फूल बन गए मुझे खुशबू बना, हर झूठ अच्छा लगता है उसकी ज़बान से, हर झूठ अच्छा लगता है उसकी ज़बान से, खुद फूल बन गए मुझे खुशबू बना। और ये रंग बिरंगा होली के मौसम का कवि सम्मेलन है, तो मैं गीत और गजल से तो आपको जोड़ूंगी ही, लेकिन उससे पहले अपना एक फर्ज पूरा करना चाहती हूँ। आपके मुस्कुराते चेहरों पर अपने कुछ दूमदार दोहों के माध्यम से गुलाल लगाना चाहती हूँ। दूमदार दोहे असल में 3 पंक्तियों के होते हैं। 2.5 पंक्ति के बाद श्रोताओं का भी उसमें कर्तव्य शामिल होता है कि उनको एक ठेका लगाना पड़ता है, तब लगता है कि ये दूमदार दोहा है। तो इस माहौल को होलीमय बनाने के लिए आप मेरी मदद कीजिएगा और 2.5 पंक्ति के बाद उसमें ठेका लगाइएगा। जरूर। बलमनाड़ी पी गए होली के दिन भंग, भंग के बिना होली नहीं होती है, तो इस दोहे के माध्यम से आप महसूस कीजिए कि आप भंग पी रहे हैं। बलमनाड़ी पी गए होली के दिन भंग, झूम झूम के रंग डाला भीग गए सब अंग, मेरी एक बात न मानी। थोड़े से ही ठेकेदार है मुझे लगता है, आप सबको आना करना है। बलमनाड़ी पी गए होली के दिन भंग, झूम झूम के रंग डाला भीग गए सब अंग, मेरी एक बात न मानी, रात भर भांग है छानी। बिल्कुल आप बहुत समझदार